खुदा मुबारक करेगा सर, तुम्हें बेटी हुई है। तुमने जिंदगी भर मुझे नफरत के सिवा कुछ नहीं दिया, मगर जब से ये बच्ची मेरे होने आई ऐसा लग रहा है जैसे इससे बड़ा इनाम तो कोई हो ही नहीं सकता। आज जी तो जा रहा है जैसे जैसे तुम्हें दिल की गहराइयों से माफ कर दूं। तुम्हारा माथा झूम लूं और कहूंगी शुक्रिया गजल। ये तुम्हारे और इधर की बेटी नहीं है गजल, ये मेरी दुआओं और महीनों की इबादत का नतीजा है और इसीलिए इसका नाम भी इबादत होना चाहिए। थोड़ी देर के लिए मुझे अपनी इबादत दे दो ताकि मैं इससे माफी मांग सकूं। मैं गुनहगार हूं इसकी, इस मासूम को कोस रही थी, लेकिन अब मालूम इसके लिए तो मैं ऐसे कई दर्द सहने के लिए तैयार हूं। माँ बन चुकी हूँ, आज इस बच्ची की खातिर बुराई के रास्ते पे चलना छोड़ दो गजल। मैं खुद इस नफरत से थक चुकी हूँ दुआ, साजिश करके मिला भी क्या इधर से मोहब्बत की, लेकिन मेरी फितरत ने कभी उन्हें मेरे करीब नहीं आने दिया। अब तक खानदान ने मुझे सहारा दिया, लेकिन मैं उसकी जड़ें कमजोर करती रही। अब मुझे बदलना होगा, अपने अपने लिए नहीं इबादत के लिए, वरना कल ये बच्ची अपनी माँ से नफरत करने लगेगी। जिंदगी भर नफरत कमाई है, लेकिन इसकी नफरत कभी सह नहीं पी पाऊंगी। मैं सच में अच्छाई के रास्ते पर चलना चाहती हूँ। तुमने मुझे बचा लिया दुआ, मैं सच में बदलना चाहती हूँ। मैं कैसे चुकाऊंगी दुआ, तुमने मेरे लिए वो किया जो कोई कभी किसी के लिए नहीं करता। मैं कदम कदम पर नाक रगड़ के भी तुमसे माफी मांगू तो वो भी कम है। मुझे माफ कर दो दुआ। माफ करने वाली जात तो अल्लाह की होती है कसम, तुमने बुराई का रास्ता छोड़ दिया मेरे लिए वही बहुत है।